देख कमा के लाएगा तो इस घर में रहेगा वरना नहीं। अरे मम्मी मैं कोशिश कर तो रहा हूँ ना। कोशिश करने से पेट नहीं भरता है, काम कर। क्या करूँ मम्मी, हमारी करूँ या लोगों के जूते चप्पल साफ करूँ? तुझे जो करना है वो कर, लेकिन घर में पैसे ला के दे। तो मम्मी क्यों पढ़ाया मुझे इतना? किताब का कीड़ा बन के क्या हासिल कर लिया मैंने? देख ऐसे फालतू बातें मेरे से मत कर, जा कुछ काम कर। क्या करूँ मम्मी, पढ़ाई के अलावा आज तक मुझे कुछ करने दिए। आज मुझे एहसास होता कि मुझे मेरे स्किल्स पर काम कर ही लेना चाहिए तो शायद आज मैं इस मुकाम पे नहीं रहता। बेफिजूल की बातें करके समय बर्बाद मत कर। तो क्या करूँगा मैं? भीख मांग, मगर घर पे पैसा रख दे।